नमस्ते, ट्रैक्टर ज्ञान में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पडलिंग के लिए 2 व्हील ड्राइव या फिर 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर कौन सा दोनों में बेहतर। जैसा कि हम देखते हैं पडलिंग के समय खेतों में पानी और कीचड़ बहुत ज्यादा रहता है, इसलिए पानी और कीचड़ में चलाने के लिए 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर्स ज्यादा बेहतर माने जाते हैं। क्योंकि 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर में चारों पहियों में पावर होने की वजह से उसका फंसने के चांसेस बहुत कम होते हैं या फिर 0 हो जाते हैं, जिससे व्हील स्लिपेज कम हो जाता है। और व्हील स्लिपेज कम होने की वजह से ट्रैक्टर का माइलेज भी ज्यादा होता है, इसलिए पडलिंग में 4 व्हील ड्राइव बेहतर माना जाता है। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो हमारे पेज को फॉलो करें।